अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप तमाम व्यूअर्स खैरियत से होंगे। आगे हम होगो रोमो बजीज़ की 2024 की न्यू प्राइजेस की अपडेट लेकर आप दोस्तों के लिए। आप दोस्तों से हमारी सिर्फ इतनी गुजारिश है, अगर पहली दफ़ा हमारे चैनल पर तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाजमी लाइक करें। होगो रोमो बजीज़ की मुख्तलिफ म्यूटेशन मार्केट में पड़ी हैं, लेकिन आज हम आपको जो कीमत बताएंगे वो सिंपल म्यूटेशन या दूसरी ज़बान में बात करें तो सादा होगो रोमो। इसमें ना ही एग्जीबिशन होगो रोमो होंगे और ना ही टीसीबी होगो रोमो। इसमें सिर्फ़ और सिर्फ सादा एग्जीबिशन का क्या रेट चाह रहा है और इसमें हम आपको दोनों पट्ठों का भी रेट बताएंगे और इसके बड़े ब्रीडर पेयर का भी रेट बताएंगे। बात करते हैं इसके पट्ठों की क्या कीमत चाह रही है। होगो रोमो के जो पट्ठे हैं उनकी कीमत तकरीबन जो मार्केट में चाह रही है वो 1000 से 1200 रुपये का पेयर चाह रही है होगो रोमो का, जो उनके पट्ठे हैं। और बात करते हैं जो अडल्ट पेयर है, यानी कि जो ब्रीडर पेयर है, रेडी टू ब्रीड पेयर, उसकी जो कीमत मार्केट में चल रही है वो तकरीबन 1800 से 2000 चल रही है। कहीं मार्केट में आपको 1500 से 1600 रुपये भी देखने को मिलेगा, लेकिन मुल्तान में फ़िलहाल यही कीमत चल रही है जो मैंने आप दोस्तों को बताई है। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाजमी लाइक कर दें और हमारे चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया।